तो सुना आपने आवाज़, इस टाइप से आवाज़ आ रही है और सेलर स्टार्ट नहीं हो रही है। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मैं सुनील और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल सबके पास। तो आज मेरे पास में हीरो की HF डिलक्स 2017 मॉडल है, ये बाइक आई है। तो इस बाइक के अंदर एक प्रॉब्लम आ रही है जो कि सेलअप की है। तो इसका जो सेलअप है काफ़ी आवाज़ कर रहा है और बाइक सेलअप से स्टार्ट नहीं हो रही है। और इसकी बैटरी है वो भी अभी चेंज हुई है, नई डाली हुई है एमरॉन की। तो बैटरी सही है और सेलअप भी सही है। तो इसके अंदर एक आवाज़ आ रही है, मैं आपको आवाज़ सुनाने वाला हूँ। तो ये आवाज़ किस लिए आती है वही देखते हैं। तो चलिए करते हैं बाइक को स्टार्ट। अब जैसे ही मैं सेल्फ देता हूँ, इसके जो न्यूट्रल की लाइट है वो कम हो रही है और ना ही बाइक स्टार्ट हो रही है। तो बाइक अभी तक ओके, देख लीजिए मैं आपके सामने किक से स्टार्ट किया है, बाइक सही है, परंतु इसका सेलअप के अंदर प्रॉब्लम है। तो चलिए करते हैं वीडियो शुरू। वीडियो चल लगे लाइक कर दो, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है क्योंकि इस तरह की हेल्पफुल वीडियो पर डे आती है तो आपको भी मदद मिलेगी जो बाइक की रिपेयरिंग का वीडियो देखना चाहता है उसके लिए। तो चलिए करते हैं शुरू। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसका जो सेलअप है मोटर खोलते हैं, इसके अंदर मेन प्रॉब्लम कहाँ पे। अब मैं एक बात बताने वाला हूँ, इसका इंजन अभी तक गर्म नहीं है क्योंकि बाइक मेरे पास में 2-3 घंटे से है। अब मैंने क्या किया, 2-3 बार इसका सेलअप यूज़ किया तब सेलअप की मोटर गर्म हो गई है। तो हो सकता है इसके ज़्यादातर सेलअप मोटर के अंदर प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, सेलअप मोटर को खोलते हैं, देखते हैं क्या कार्बन ख़राब है या बस इसके ख़राब हो सकते हैं। तो जितना इसके अंदर कॉस्ट आता है वो भी मैं आपको वीडियो के लास्ट में दिखाऊंगा, इसके अंदर क्या प्रॉब्लम थी और क्या कितने रुपये में सही हुआ है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। तो चलिए मैं सीधा क्या करता हूँ, मैग्नेट खोल के इसका मोटर को बाहर निकाल देता हूँ। तो भाई जो मोटर खुल चुकी है, अलग हो चुकी है इंजन से, तो अब हमारे क्या करना है, एक स्क्रू ये वाला खोलना है और जो 3 स्क्रू यहाँ पे आते हैं इसको खोल के इसका आर्मेशन का जो मैग्नेट है इसको हमारे को अलग करना है। तो देखते हैं इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है खोलने के बाद में। तो जो सेलअप है वो पूरी तरह से खोल दिया और देख लीजिए आप, इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा डस्ट निकला है। ये डस्ट किस चीज़ का होता है, जो ये सेलअप के कार्बन होते हैं इसकी ये घिस के इसकी वजह से डस्ट हो जाते हैं। तो वो जाने वाला है नहीं, जो इसके अंदर मैग्नेट होती है उसी के अंदर ही रह जाता है। तो अब हमारे को मैंने इसके अंदर चीज़ कहाँ पे प्रॉब्लम आती है वो देखने का। एक और बात बता दूँ, आप सोचोगे ये 25 नंबर का साथ में पाना क्यों रखा, क्योंकि सेलअप के अंदर तो लगने वाला नहीं। तो ये इसलिए कि ये जो स्क्रू हम यहाँ से खोलते हैं तो सीधे स्क्रू ड्राइवर से खोलेंगे तो हो सकता है ये स्लिप हो जाए। तो इससे मैं क्या करता हूँ, पहले 1-2 चोट मार देता हूँ स्पैनर की, तो क्या आसानी से खुल जाते हैं। अब मेन जो काम होता है इसके अंदर, एक जो बेरिंग है इसको चेक करना है और ज़्यादातर ये बेरिंग जाम होता है। और दूसरी बात है, जो पीछे की साइड में ये बुश होता है इसके अंदर प्रॉब्लम आती है। तो हमारे क्या करना है, इस जो मैग्नेट वाला हिस्सा है इसको अच्छी तरह से क्लीन करना है। और दूसरी बात है, इसके अंदर अच्छी तरह से ग्रीसिंग वगैरह करके और तैयार करना। अब देख लीजिए आप, इसके अंदर इतना डस्ट जमा हुआ है तो उसको अच्छी तरह से क्लीन करके और जो जितना भी इससे हवा से साफ़ सफाई करके फिटिंग कर देंगे, ऐसी आवाज़ नहीं आएगी फिर बार। हम क्या करते हैं, सबसे पहले इसमें जो ये वाला भाग है बेरिंग का, इसके अंदर पहले ऑयल लुब्रिकेट करेंगे और जिस जगह कार्बन लगते हैं वो भाग हमारे को अच्छी तरह से क्लीन करना है। तो मैं जल्दी से कर देता हूँ इसको और फिर इसको फिटिंग करेंगे और फिर आपको मैं इसको बाइक के अंदर फिटिंग करके आवाज़ दिखाऊंगा क्या आवाज़ सक्सेस हुआ नहीं हुआ है। जो जिस जगह कार्बन लगते हैं वो चीज़ मैंने अच्छी तरह से क्लीन कर दी है, जो कि एमरी पेपर और एक चाकू से। तो क्या इसके अंदर जो जितना भी डस्ट था वो निकल चुका है। अब ये जो ऊपर का आपको बेरिंग दिख रहा है इसको आप ग्रीसिंग ना करें, इसके अंदर क्या है, नया ऑयल डालें तो क्या होगा, वो अच्छी तरह से अंदर की साइड जाएगा। अगर आप ग्रीस यूज़ करोगे यहाँ पे तो वो ग्रीस अंदर जाने वाला नहीं है। आप क्या करें, इसके अंदर अच्छी तरह से ऑयलिंग कर दे दोनों साइड और इसको फिटिंग कर दे। और पीछे की साइड में हमारे क्या करना है, इस मैग्नेट के अंदर हमारे को ग्रीसिंग भरना है। वहाँ पर जो जिस जगह खड्डा आपको पीतल का बुश दिख रहा है उसके अंदर ग्रीसिंग भर के फिटिंग करेंगे हम। तो मैं जल्दी से इस भाग को क्लीन करके और फिटिंग कर देता हूँ और सीधा इसको बाइक के ऊपर इंस्टॉल करके फिर आपको सीधे दिखाऊंगा। तो भाई जो सेलअप है जो मैंने फिटिंग कर दिया है और अब देख लीजिए जो मैग्नेट है उसके नट भी नहीं लगे, तो बाद में लगा रहे। तो सबसे पहले क्या करते हैं, बाइक को करते हैं स्टार्ट न्यूट्रल। तो देख लीजिए आपने सेलअप की आवाज़ सुनी है, बिल्कुल सही आवाज़ आ रही है, कोई साइड में आवाज़ नहीं है। ओनली जो आवाज़ है जो बाइक के टाइमिंग चेन की आवाज़ है, तो इसका टाइमिंग चेन किट भी चेंज होगा। परंतु मेन काम जो था इसके अंदर सेलअप का था। तो देख लीजिए अब आप सेलअप की आवाज़ सुन रहे हैं। मैं क्या करता हूँ, इसका प्लग निकाल लेता हूँ बाहर, कैप। देख लीजिए सेलअप बिल्कुल सही है।
तो आपको इस वीडियो के अंदर थोड़ी बहुत जानकारी मिली है, तो वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट करके बता देना कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। तो चलिए करते हैं वीडियो को एंड और मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ अगले वीडियो के अंदर। जब तक के लिए जय हिंद।